Fact number 1. एक ऑक्टोपस के 3 दिल होते हैं, जिनमें से 2 उसके गलफड़ों में खून पंप करते हैं और एक पूरे शरीर में। Fact number 2. कोआ की उंगलियों के निशान इंसानों के उंगलियों के निशान जैसे होते हैं, जिससे इन्हें पहचानना मुश्किल हो सकता है। Fact number 3. टार्डिग्रेड नामक छोटे जलीय जीव अंतरिक्ष की सबसे कठोर परिस्थितियों में भी जीवित रह सकते हैं, यहाँ तक कि शून्य तापमान और विकिरण में भी। Fact number 4. मगरमच्छ अपने शिकार को निगलने के लिए पत्थर खाते हैं, ताकि उनका संतुलन बनाए रखा जा सके और पाचन में मदद मिले। Fact number 5. समुद्री घोड़े के मामले में मादा नहीं बल्कि नर गर्भ धारण करता है और बच्चों को जन्म देता है। More videos, do like, share and subscribe.